तो भाई क्या हाल है आप सबके। आज हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं एक व्लॉग जिसमें मैं आपको बताना चाहता हूं कि हम लोग अपने क्लाइंट्स के लिए डोर टू डोर सर्विस भी देते हैं, लाइक हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। किसी को भी सपोर्ट की ज़रूरत होती है तो हम लोग ये भी काम करते हैं, क्योंकि हम लोग सिर्फ लैपटॉप ही सेल नहीं करते, डेस्कटॉप ही सेल नहीं करते, हम हमारे क्लाइंट्स को फुल सपोर्ट भी देते हैं। तो ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये आ गए हम अपने क्लाइंट्स के घर पे, काफ़ी लॉन्ग टाइम के बाद हमने ये शूट करा है। अब इनके डेस्कटॉप में देख लेते हैं। हमने इनको डेस्कटॉप दिया था। इनके डेस्कटॉप में एक प्रॉब्लम आ रही है कि इनका डेस्कटॉप बहुत स्लो वर्क कर रहा है। तो देख सकते हो, ये सबसे पहले मैं इसकी सारी चीज़ें रिमूव कर रहा हूँ। क्योंकि हो सकता है इसकी वजह से ये डेस्कटॉप स्लो वर्क कर रहा हो, तो देख लेते हैं। और इनको ऑटोकैड की भी प्रॉब्लम आ रही थी, हमारे क्लाइंट हैं। तो सबसे पहले टेम्प्रेरी फाइल है, जो भी इसकी रीसेंट फाइल हैं वो सारी डिलीट करने के बाद, तो आप लोग देख सकते हो ये सब क्लीनिंग करके, ये सब करके, और हम बहुत रीज़नेबल प्राइस पे करते हैं। ये बहुत ज़्यादा कॉस्ट किसी से चार्ज नहीं करते या किसी के लिए भी, और ये हम सबके लिए करते हैं, लेकिन सिर्फ इन दिल्ली, आउट ऑफ दिल्ली नहीं। इसको फॉर्मेट करने के बाद अब ये देखो, मैंने इसमें ऑटोकैड 2019 इंस्टॉल करा है, जो कि आप लोग देख सकते हो। ये देखो, आपको दिखा दूँ, ये ऑटोकैड बिल्कुल लाइसेंस मैंने इसका अपग्रेड कर रखा है, सब कुछ कर रखा है, क्योंकि मेरे पास इसकी ऑलरेडी कीज़ रहती हैं। तो मैं अपने क्लाइंट्स के लिए ये सब चीज़ें रखता हूँ। और इनका सबसे मेन चीज़ आप लोगों को दिखाऊँ, इनका डेटा भी बिल्कुल और बिल्कुल सेफ़ है, आप लोग देख सकते हो। क्योंकि हम लोग किसी का डेटा भी डिलीट नहीं करते हैं, बहुत केयरफुली हम लोग यूज़ करते हैं। तो दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर लेना। मंजिल कंप्यूटर गूगल पे हमारा पेज है, वहाँ से एड्रेस सर्च कर लेना, लाइक सब्सक्राइब एंड फॉलो कर लेना। और किसी को भी लैपटॉप एंड डेस्कटॉप के रिगार्डिंग कुछ चाहिए हो तो हमें मैसेज कर लेना। थैंक यू सो मच।